अपच की समस्या दूर होती है, हमारे पेट को साफ कर देता है, जिससे ये हमारे इम्यून सिस्टम को ताकतवर बनाती है। तो आइए करते हैं पवन मुक्तासन। तो सबसे पहले दोस्तों पीठ के बल लेट जाएं। पीठ के बल लेट जाना है। लेट जाने के बाद अपने दाहिने पैर को मोड़ लें। अब एक बार गहरी सांस ले लें। सांस को छोड़ दें। सांस छोड़ दिया आपने। अब इस हाथ को ऐसे बांधे, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे करना है, यहाँ पे रखना है और दोनों पैरों के पंजों को आगे की तरफ खींचना है। स्ट्रेच करते रहना है, कंटिन्यू लगातार करते रहना है। और इस घुटने को छाती से सटा लें। छाती से सटा लिया, दोनों पैरों के पंजों को स्ट्रेच करते रहे, खींचते रहे। सटाने के बाद आपको गहरी सांस ले, डीप ब्रीथिंग करते हुए आपको अपने सिर को उठाना है और सिर को, माथे को घुटने से सटाना है। तो आइए करते हैं।